Can we start? Yes. Now today we will learn. आज हम क्या सीखेंगे? Come to complete the pattern. Here, children, can you see? आपको दिख रहे हैं? Some shapes I drawn here. मैम ने कुछ shapes draw किया है. Can you able to? आपको दिखाई दे रहे हैं? Are you able to see? Yes, ma'am. हाँ. What क्या है ये? What shape I drawn here? What shape? Triangle. मेरे साथ बोलना है आपको, मैम के साथ बोलना है, ओके? ट्राइंगल, ट्राइंगल, सर्कल, ट्राइंगल, सर्कल, देन ट्राइंगल, व्हाट शेप्स विल कम नेक्स्ट? अब कौन सा शेप आएगा? देखिए, ट्राइंगल सर्कल, ट्राइंगल सर्कल, ट्राइंगल, देन यू शेप वी विल ड्रॉ है सर्कल, ओके? वी विल ड्रॉ है सर्कल. नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट शेप क्या होगी? नेक्स्ट शेप इट इज ट्राइंगल. यस. नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट अगेन सर्कल, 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 देन ट्राइंगल, लाइक दैट. हाँ, वी आर मेकिंग ए पैटर्न. पैटर्न क्या करने फ्रॉम देयर ट्राइंगल सर्कल, ट्राइंगल सर्कल, ट्राइंगल सर्कल, ट्राइंगल सर्कल, देन ट्राइंगल, लाइक दैट वी कैन कंप्लीट द पैटर्न. नाउ हियर बॉल, बॉल, बैलून, बैलून, बॉल, बैलून, बॉल, बैलून, बॉल, बैलून, द नेक्स्ट क्या है? बॉल. So we will draw your bell. Bell. Like that we will draw your bell. Now next. Next. Balloon. We will draw. Balloon. Balloon. Now. You have to know how can we complete the pattern. Now next will be. Balloon. Balloon. Like that. You like that we can complete our pattern. Okay. मैम की आवाज सुनाई दे रही है आपको? मेरी आवाज सुनाई दे रही है ना? यस मैम. हाँ तो मैम के पास. हाँ तो अभी नहीं बोलना है. देन आई विल आस्क, देन यू विल गिव द आंसर, ओके? नाउ सर. यस मैम. लीफ फ्लावर, लीफ फ्लावर, लीफ फ्लावर, देन then next shape leaf. So we will draw a leaf. Then next will be flower. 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 Okay. Flower. Now next will be again leaf. Then next will be flower. Like this we can complete our pattern. Okay. Now, now next one. I will ask. You have to give the answer. Okay. Now, yes. Now, here is 5, 6, 7, 8. Then, what number will come next? 9, 10, 9, 10, 5, 6, 7, 8. So, it is the counting. No, क्या बोला मैंने? We are writing the counting. So, next number continuously will come 9, 9, 10. Then, 1, 1, 11, then, 12, 12, okay, okay,
Now another one, another one. Will you see here? Now here, tell me. 10, 11. No, see, 10, 9, 8, 7, 6, 5. This time I wrote the backward counting. Backward counting. Mom ने क्या लिखा अभी? Backward counting. हाँ, उल्टी गिनती. Yes. हाँ. So 10, 9, 8, 7, 6, 5. Then 4. 4. Then 3. 3. Then 2. 2. We can write like that. We can complete our pattern. Now another one, we are making upside. Star. Star. Circle. Two star, circle. Now, two star, then, next, what are you? Next, not tell me. Two star, then circle. Two star, then circle. So, you will make your circle. Yes, then we will make two stars. How many stars? Two stars. So we will draw a star. How many stars? Two stars. Like that. Okay? So today I am giving the homework. You will complete that at your home. So you have to note down it. Complete the given pattern. Number one, आपको just some pattern I am given here, so you will complete that. Okay? Now here, 30. Then you will. This is your homework. What is this? Now you will fill three numbers. Just you have to know one number will come next. Now number two. 33, 34. 34. 34. 34. This is your practice. This is your homework. You will do it at home. Later on, I will ask you number names and church names. So you will do it complete. Okay? You have to write that. Now here. Now see, this is the smiling face. Smile, say, then, smiley, then, say, then, again, smile, you will do. Okay, smile, say, then smile, so what will come? Say. Okay, say, ho raha hai na, ye say ho raha hai, okay? Say, smile. This is my day, smile. Smile, say, and smile, say, like that. You can make the next figure to complete the pattern, okay? Okay, can you do that? Can you do that? Now, someone. Smile, then said, again smile and said. Sir, yes. Said, mom. Said, mom. Ha, kya bol rahe ho?
हाँ पेज नंबर सेड पे नंबर यू विल डू कंप्लीट दैट इफ यू डिडंट कंप्लीट दैट यू कैन कंप्लीट इट लास्ट पेज पे नंबर ऑफ योर बुक आर यू एबल टू सी दैट दिस वन लास्ट पेज ऑफ योर बुक यू विल कंप्लीट इट इन नेक्स्ट एग्जाम इट विल कम द पैटर्न नाउ है स्टार सन स्टार सन then star sun then sun then again star then again sun then now you will draw the next three figures देखिए star sun star sun star sun then star sun then star you will draw next three figures जो आगे वाले figure है Then you have to draw that. Okay? Now can I write this? Yes, ma'am. Can you do that? Now, have you learned the shapes name? आपने spelling learn किया है क्या shapes का? Just we are this is our revision class. We are revise the syllabus. Okay? Which one come in your next examination? जो next exam होगा ना उसका last. हाँ. Pattern and shape. So here, tell me student, what shape is this? What shape is this? क्या shape है वो? Which one I drawn here? Triangle or? Triangle or triangle? Triangle. So have you learned the spelling of triangle? Learn किया है spelling triangle का? Who learned that? किसने learn किया? Just now you tell. बोलो. T-R-A-I-N. देखना होगी आप पेज नंबर नहीं पूछिए ऑनली सी ऑन द बोर्ड दिस वन वी ऑलरेडी डन इन बुक हम ऑलरेडी बुक में कर चुके हैं ये वाला सो वी आर डूइंग रिविजन ऑनली आप रिविजन कर रहे हैं बेटा ओके तो मुझे नंबर ले नंबर नेम बताइए टी आर आई ए एस जी एल ई ट्राइंगल व्हाट इज द नेम ऑफ दिस शेप ट्राइंगल ट्राइंगल सो हाउ कैन वी राइट ट्राइंगल टी आर आई ए एन जी एल ई ट्राइंगल जी एल नाउ व्हाट शेप इज दिस व्हाट शेप इज दिस कौन सा शेप है दिस शेप इज स्क्वायर स्क्वायर व्हाट शेप स्क्वायर है ना तो वी विल राइट एस क्यू यू ए आर ई स्क्वायर सो वी कैन राइट लाइक दैट स्क्वायर स्क्वायर देन देन व्हाट शेप इज दिस शेप इज दिस सर्कल देन विल यू लर्न अभी लर्न लर्न किया स्पेलिंग सर्कल सो जस्ट टेल द स्पेलिंग ऑफ सर्कल बताओ सर्कल मैम सर्कल स्पेलिंग स्पेलिंग बताइए हैव यू लर्न एस आई आर हाँ यस सी सी आई आर सी एल ई सी एल ई सी आई आर सी एल ई सर्कल व्हाट इज दिस सर्कल है ना ट्राइंगल स्क्वायर सर्कल देन आई आर देन व्हाट शेप इज दिस ये वाली शेप बताइए ये वाली शेप कौन सा है ट्रायंगल मैम ट्रायंगल हाँ यस रेड ट्रायंगल और ये क्या है और ये क्या है ये क्या है और ये दोनों रेक्टेंगल है ना दोनों शेप रेक्टेंगल है ना मैम दिस इज वर्टिकल एंड दिस इज हॉरिजॉन्टल हाँ यस सर मैम हाँ मैम बोलो हाँ यस बोलो बेटा
बोलो ना देखो, वी आर गोइंग टू राइट द नंबर स्पेलिंग ऑफ दिस. दोनों क्या है ये? ये दोनों शेप क्या है? रेड ट्राइंगल. रेड ट्राइंगल. रेड ट्राइंगल. हाँ, अपोजिट साइड्स आर इक्वल. देखो इसका ये दोनों साइड्स आर इक्वल है ना, तो रेड आर ई सी टी ए एन जी L E rectangle. We can write like that, rectangle. Hana? Rectangle. So you can shapes already. This one. K number 68. It is given in your book. K number 68. This one. Have you done it? This one. This one. Hana? Kya hai ye? K number. This one. 68. Observe and shape. Now, अगर if you have a chess, chess जानते हो? ये वाला अच्छा बताइए, tell me, ये किस shape में है? ये वाला जो दस्ते है, in which shape is this? क्या shape दिख रहा आपको? Rectangle shape में, rectangle shape में है ना? हाँ. और जो मम्मा आपका पेस्ट्री रोल पेस्ट्री बोर्ड होता है ना, जिसपे मम्मा रोटी बनाती है, वो किस शेप में होता है बताइए? सर्कल होता है ना. और आपका सर्कल होता है ना. और जो जो आप टीवी देखते हो, टेलीविजन देखते हो, वो किस शेप में होता है? टेलीविजन किस शेप में होता है? स्क्वायर. स्क्वायर में होता है. रेक्टेंगल. दैट इज रेक्टेंगल शेप. और मम्मी कभी कभी आपको शॉपिंग के लिए कभी कभी कॉइन्स देती है, पैसे देती है ना, 1 रुपी कॉइन, 2 रुपीज कॉइन, वो किस शेप में होते हैं? किस शेप में होते हैं? सर्कल. मैम सर्कल होते हैं ना. ये यू कैन सी, ये है ना, देखो ये वाला कॉइन है ना, दिख रहा है? ये किस शेप में है? सर्कल. एंड दिस इज द, ये चेस. चेस है आपके घर में? चेस है. चेस मैम. चेस किस शेप में है? स्क्वायर. स्क्वायर है ना. दिस इज और हैंगर. स्क्वायर है मैम. हाँ. और हैंगर, हैंगर होता है ना, वो किस शेप में होता है? ट्रायंगल होता है ना, जिसमें मम्मी कपड़े लगाती है, आपके अलमीरा में रखती है ना हैंगर, तो किस शेप में होता है वो? ट्रायंगल. और मेरे पास भी रखी है. रखी है ना. मेरे पास भी रखी है. रखी है. अच्छा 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 मैम मेरे पास. अच्छा चलो बताइए, ये आइसक्रीम. अब आपको आइसक्रीम अच्छी लगती है सब बच्चों को? यू लाइक द आइसक्रीम? हाँ. अब ये वाला शेप कौन सा? ये वाला शेप बताइए. ये वाला कौन? ये कौन सा है? सबको यू लाइक द आइसक्रीम? एंड यू लाइक द आइसक्रीम? कौन है ना? कौन होता है ऐसे? कौन होता है ना नीचे? कौन? लाइक दैट. हाँ कौन. एंड दिस इज द, ये क्या शेप है? हाँ दिस इज द, ये क्या शेप है? दिस इज द ओवल. दैट इज ओवल शेप. ओवल है ना. ओवल. दैट इज ओवल. दैट इज कौन? कौन? ओवल. कौन? एग. एग जो बच्चे एग खाते हैं ना, दैट इज इन ओवल शेप. एग की शेप में. और ना ना. अच्छा ये बोर्ड बताइए, ये कौन सा बोर्ड है? ग्रीन बोर्ड है ना, जिसपे हम राइटिंग कर रहे हैं. वी आर लर्निंग. किस शेप में है वो बोर्ड बताइए? ये वाला बोर्ड किस शेप में है? ये पूरा रेक्टेंगल है ना. रेक्टेंगल शेप है ना. रेक्टेंगल. हाँ हाँ. सो स्टूडेंट व्हाट डू यू टू, आपको क्या करना है? यू हैव टू लर्न इनका नंबर स्पेलिंग लर्न करना है सब शेप्स की. विल यू डू? करोगे? विल यू डू? सो यस मैम वी विल लर्न. सर यस मैम वी विल लर्न. बोलो. We will learn. हम पढ़ेंगे, याद करेंगे. याद करोगे ना? सब बच्चे घर में पढ़ाई करेंगे ना? करेंगे कि नहीं? है ना? No, no. Just I am asking now. These are the different shapes. Now,
नाउ आई एम आस्किंग द मानस एंड अपने नाम, हाँ अपने नाम से लॉगिन करोगे ना बेटा, सो आई कैन कॉल यू बाय नेम, मैं आपको अपने नेम से बुला सकती हूँ आपके नेम से, अगर आप अपने नेम से लॉगिन करते हैं आपके पेरेंट्स जूम में, सो आई कैन कॉल यू बाय नेम. तो मानस पहले नंबर नेम हो 100 का नंबर नेम ले लिए मानस 100 रेड की स्पेलिंग आर ई डी बट हाउ मेनी 100 कितना हंड्रेड है So we will write first one. क्या लिखेंगे पहले? 100. One hundred. Then this one. How many hundred? 200. Can you learn? Can you say the number? हाँ आप तो चलेंगे आप बोल सकते हो ना, एम ए यू विल से द नंबर नेम ऑफ टू, टू का स्पेलिंग, देन वी विल ऐड 100. टू का बोलने के बाद हम क्या ऐड कर देंगे, 100 ऐड कर देंगे ना, 200, इट विल बिकम 200. सो ब्रो कैन यू डू दैट, 200, जस्ट टेल एनीवन टेल, हाँ एनीवन टेल, बोलिए कोई बच्चा बोल के बताइए नाम को. Then what we will write here? Yes. Then we will write this. अब इसको लिख देंगे आप इसे. 200. Yes. So you can learn easily number name. If once, yes. If once you will learn 100. Now. Yes, well done. Good. Now, the number name of 20. Tell number name of 20. Who will tell? T-W-E-N-T-Y. Good. T-W-E-N-T-Y. If you want to write 27, can you write it in 27? First we will write 20, then we will add 7. Number name of 7. T-W-E-N-T-Y. Then 7. 7. Then 27. Understood? Now 30. Tell me, 30. Number name of 30. 3030. Yes, good. T-H-I-R-T-Y. 30. That is 39. We want to write 39. Then what we will write? Same spelling we will write here. Same नीचे लिखेंगे ना, लिखेंगे ना नीचे ये वाले. Then इसको add कर देंगे. 39. पहले हम इसी spelling को नीचे लिखेंगे. Then we will write the number name of 9. So T H I R nine. 39, like that, easily we can write 30. Or if I want, we want to write 36 ka batai jaldi se, full time 36. Now listen me children, in next class mein kya karenge, I will ask two number before and after.
अगली क्लास में हम किसका रिवीजन करेंगे, जो नंबर बिफोर आते हैं पहले आते हैं और जो आफ्टर मीन्स बाद में आते हैं। सो आई विल वी विल गिव द आंसर, रेडी रहना उसके लिए सब लोग। उसके लिए क्या करना होगा हमको, वी हैव टू लर्न द काउंटिंग प्रॉपरली।